top 10 private B schools in India. Our focus is on cutting edge domain knowledge and benchmarking with world-class businesses. BidTech, excellence with values. नमस्कार, मैं हूं रोहित शर्मा। परिचय.com से मैं खड़ा हूं ग्रेटर नोएडा वेस्ट में अजनारा होम्स आप देख रहे हैं। जिस अजनारा होम्स में आप देख रहे हैं किस तरह से मजदूर निर्माणाधीन बहुत जल्द से जल्द तैयार हो जा रहा है और लगभग ये बताया जा सकता है कि जो प्रोजेक्ट आप देख रहे हैं ये प्रोजेक्ट 2017 तक लोगों को पोजीशन मिल सकती है। सबसे बड़ी बात देख रहे हैं आप किस तरह से जो वर्कर है वो काम कर रहे हैं और उस हिसाब से लग रहा है कि काम बड़ी तेज गति से चल रहा है। बेशक इस जो ग्रेटर नोएडा वेस्ट में जो भी रुकावटें आई हैं फिर भी बिल्डरों ने जो वादे दिए थे लोगों को कि 2017 तक पोजीशन तक तो है उन्होंने दिए हैं, तो 2017 तक लोग ये बिल्डर पोजीशन दे देंगे।